नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप लोग। मित्रों, मैं प्रतिदिन आप लोगों को एक्यूप्रेशर का कुछ टिप्स देते रहता हूं और यह बताते रहता हूं कि एक्यूप्रेशर के कुछ बिंदुओं का प्रयोग करते हैं तो बहुत सी ऐसी समस्याएं हैं जो चली जाएगी। बस करना क्या है कि आपको पूरी तरह से जिस बिंदु को हम लोग बताएं उस बिंदु को लोकेट करके उस पॉइंट्स का जब आप यूज करते हैं तो बहुत जल्द आपको रिजल्ट आना शुरू हो जाएगा। इसी क्रम में मित्रों, आज एक और आम समस्या के बारे में बताने जा रहा हूं। अभी सर्दी का मौसम है। सर्दी से बहुत सारे रोग उत्पन्न हो सकते हैं। कभी कभी एकाएक मौसम चेंजिंग होने लगता है, उस स्थिति में उससे भी बहुत सी बीमारियां होनी शुरू हो जाती है। आप उसमें भी एक्यूप्रेशर का लाभ ले सकते हैं। एक्यूप्रेशर के कुछ बिंदुओं का प्रयोग करते हैं तो जिस समस्या के बारे में मैं बताऊंगा उस समस्या में आपको निश्चित लाभ होना शुरू हो जाएगा। मित्रों, आजकल सर्दी का समय है, क्या करना है देखिए, एक मौसम परिवर्तन का बिंदु है। ये आपका लेफ्ट हैंड जो है, लेफ्ट हैंड के रिंग फिंगर के यहाँ जीरो, यहां पर ये जहां मैं ब्लैक कलर लगाया हूं, और दाहिने हाथ के फिर रिंग फिंगर के जीरो, ये दोनों जगह पर जहां मैं ब्लैक कलर लगाया हूं, या तो आप यहां ब्लैक कलर लगाएं या क्या करना है आपको, यहां ब्लैक कलर नहीं लगाएं, आप क्या करें, यहां पर दोनों जगह पर एक एक मेथी का सीड लेके वहां पर आप इसको चिपका सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहें तो यहां पर स्टार मैग्नेट मिले तो स्टार मैग्नेट चिपका दीजिए, बियोल मैग्नेट मिले तो बियोल मैग्नेट, ऐसे इसको लेना है और इसको क्या करना है कि बियोल मैग्नेट से, ये इस तरह का बियोल मैग्नेट आता है। बहुत जल्दी हम वेबसाइट बना रहे हैं हम अपना, जिनको भी मैग्नेट्स की जरूरत हो वो हमें कॉल कर, हमारे वेबसाइट पर जाके उस चीज को वहां से मंगा सकते हैं। बहुत ही किफायती और अच्छी चीज आपको मिलेगी। इसमें क्या करेंगे हम लोग कि यहां पर जीरो को टोन करेंगे। देखिए, इसको जीरो को हमने किया टोन, जीरो को हमने टोन किया। इसमें क्या किया कि पेपर टेप में व्हाइट विजिबल, यानी कि ये जो मैग्नेट्स जो है इसमें जो इसका जो उजला वाला भाग है ये दिखना चाहिए लेफ्ट वाले में, और राइट वाले में पेपर टेप पर पीला वाला भाग दिखना चाहिए। इस चीज को देख लीजिएगा। ये उजला वाला सटना चाहिए और पीला वाला जो है ये दिखना चाहिए इस वाले उंगली पर। तो इस पर क्या करना है कि इस पर ऐसे लेके इसको चिपकाकर टेप मार देना है। पहला काम क्या करना है, लेफ्ट हैंड के रिंग फिंगर के जीरो को टोन करना है और राइट हैंड के रिंग फिंगर के जीरो को सीडेट करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, देखिएगा एक बिंदु है यहां पर LU7 लंग्स मेरिडियन का 7वां बिंदु, यह लियो कनेक्टिंग पॉइंट भी है। इस बिंदु पर क्या करना है, एक स्टार मैग्नेट लेके, ऐसा स्टार मैग्नेट मिले, मेथी मिले, चना मिले, ये स्टार मैग्नेट लेके इस पर क्या करना है, ऐसे चिपका देना है इस पर, और जहां मैंने ये ब्लैक डॉट लगाया है वहां पर लेके ऐसे टेप मार देना है। अगर 2-4 दिन 5 दिन की समस्या हो तो यहां मार देना है। और उसके बाद क्या करना है, एक क्लस्टर मैग्नेट या स्टार मैग्नेट मिले, फिर इसको इस तरह से चिपका लेना है। और एक बिंदु है यहां पर, देखिएगा ये बीचों बीच जहां मैं अभी ये कलर लगा रहा हूं, क्या नाम है इसका ब्लैक कलर लगा रहा हूं, इस पर क्या करना है कि आपको इस पर भी ऐसे लेके टेप मार देना है। याद रखना है पॉइंट, लेफ्ट हैंड में जीरो को टोन करना है रिंग फिंगर में, राइट हैंड में जीरो को सीडेट करना है रिंग फिंगर में, LU7 CV22, इसमें भी क्या करना है, सेम प्रक्रिया करना है। यहां भी आपको LU7 लगा देना है, यहां पर ये LU7 यहां पड़ेगा और CV22 यहां पर इसको यहां पर लगा देना है। जब इसका प्रयोग आप करते हैं तो देखिएगा, दोनों तरफ जब लगाते हैं तो आपके खांसी की समस्या है वह चली जानी चाहिए। आप इसको करके देखिए, हम लोग तो रोज पेशेंट पर करते रहते हैं, अपने पर उपयोग करते रहते हैं। 100 किलोमीटर गाड़ी चला के आने के बाद संजोग से उस समय उस तरह के ठंडा से बचने का हम उस तरह से ये नहीं किए थे, मुझे खुद ठंड लग गई थी, और जब मैंने इसका प्रयोग किया, मेरी आवाज भी कुछ भारी आपको लग रहा होगा अभी, इसका प्रयोग किया और जो सीवियर खांसी थी
वह मेरी कंट्रोल हो गई। तो सोच रहा हूं कि जब मैंने अपने ऊपर इसका प्रयोग किया तो अभी ठंड का मौसम है, आप लोग को भी बता दूं, अगर आप इसका प्रयोग करते हैं तो आपके खांसी की समस्या और ठंडा के मौसम के कारण जो प्रकोप आपके ऊपर जो उत्पन्न हुआ है निश्चित चला जाएगा। आप करके देखिए और अपने रिजल्ट के बारे में कमेंट लिखिएगा। सिर्फ मेरे बात को सुन के कमेंट नहीं करना है, उस बात को अप्लाई करके 2-4 दिन प्रयोग करके फिर आप अप्लाई कीजिए। क्या करना है, राइट हैंड में 0 को टोन करना है रिंग फिंगर में, और लेफ्ट हैंड में और राइट हैंड में सीडेट करना है। LU7 CV22 LU7 CV22 पर स्टार लगाना है, निश्चित आपकी खांसी चली जाएगी। अगर हो रेड कलर हो तो यहां पर भी थोड़ा सा रेड कलर मार लेंगे तो गले की खिसखिस भी चली जाएगी। आप इसको करके देखिए। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।